एक बर्फीले पहाड़ी पर एक विशालकाय चिंपांजी रहता था। वहीं उस पहाड़ी के दूसरे छोर पर प्यारा खरगोश, गिलहरी और रैकून रहते थे। एक दिन बहुत तेज बर्फ का तूफान आया, जिसमें खरगोश, गिलहरी और रैकून फंस गए। वहां रहने वाले उस विशालकाय चिंपांजी ने जब उनको बर्फ के तूफान में फंसा देखा, तो उनकी मदद के लिए निकल पड़ा। बड़ी मुश्किल से उस विशालकाय चिंपांजी ने उन तीनों को बर्फ के तूफान से बचा लिया। सभी बहुत खुश थे। फिर तभी सब उदास हो गए, क्योंकि किसी ने भी लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया। तभी उनमें से किसी ने कहा, जो भी वीडियो देख रहे हैं, कृपया वे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।